अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज हम आपको बता रहे हैं बालों को क्रिम्पिंग करना सही तरीके से। इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे पास जो मशीन है करने वाली वो बहुत ही अच्छी और मयारी हो, ब्रांड की हो। उसी तरह से हमारा रिज़ल्ट हमें अच्छा मिलता है। ये हमारे क्लाइंट हैं जो क्रिम्पिंग करवाने आए हैं। हम इनका फ्रंट एरिया लेकर क्रिम्पिंग करना आपको बताएँगे स्टेप बाय स्टेप। जी व्यूअर्स, हम इनके बाल क्रिम्पिंग कर चुके हैं। देखिए इनके लुक में कितना फ़र्क आया है। हम क्रिम्पिंग करके जिस तरह मर्ज़ी का स्टाइल बना सकते हैं। इसमें हमारी बहुत ज़्यादा जो है वेव्स आ जाती हैं और हमारा स्टाइलिंग में बहुत नीटनेस आती है। अगर हम इस तरह स्टाइल बनाएं तो हमें ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ क्रिम्पिंग करने में ही मेहनत लगती है। वीडियोज़ देखते रहें और लाइक करते रहें। थैंक यू।